गुड्डू देखो ये तेरी गाड़ी है लवी लवी। ये देख तेरा गाड़ी का नंबर है, ये तेरा गाड़ी का इंजन है, ये तेरी गाड़ी का केम है, ये तेरी गाड़ी का हेड है। ये दिखाओ, ये दिखाओ। और इधर ये गुड्डू है। ये पिस्टन दिखाओ, पिस्टन। एक रुक जा, ये रहा राम जी बैठे हैं यहाँ पे, ये रहा गियर बक्सा और पिस्टन का हाल दिखाता हूँ तेरे को। चल बता बेटा, हट जा हट जा, बता आवाज़ सुना, ऐसे जैसे पहले कर रहा था। दूसरा, तीसरा। ये गाड़ी है जी i20 पेट्रोल, और इस गाड़ी में दिक्कत नॉकिंग की आ रही थी, बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी। इन्होंने कई जगह हेड कराया बट इसमें दिक्कत दूर नहीं हुई। फाइनली हमने इसका इंजन खोला है। अब इंजन में इसका मैंने पहले ही बोला था कि इसके इंजन में ना पिस्टन की जो प्ले है ना उसकी आवाज़ थी, कट कर करती थी। गाड़ी बढ़िया, चलने में बढ़िया थी। अब मैंने आपको दिखाया अभी फाइनली। अब जब इंजन तैयार होगी तो मैं आपको बताऊंगा। वही बात है ना, कई बार क्या होता है बंदा लालच में आ जाता है कि कम खर्चा कम खर्चा। अब कम खर्चे के चक्कर में डबल पैसे लग जाते हैं। अब यही हुआ, पहले हेड का काम कराया, लिफ्टर डलवा दिया, पता नहीं क्या क्या करवा दिया, और आपके सामने है, दिखा दिया मैंने आपको। ये है पिस्टन, आप देख सकते हो पिस्टन में आवाज़ कितनी है, बोर कटा पड़ा है इसका पूरा। हालांकि हेड बिल्कुल ओके है, हेड में कोई दिक्कत नहीं है, लिफ्टर भी ठीक था। और वो है, कई बार क्या होता है कस्टमर को मैं यही कहना चाहता हूँ कि आप मिस्त्री के सुने, जो मिस्त्री बोलते हैं उनकी सुने, अपने आप को मत चलाएं कि हाँ अभी मेरे को पता है मैंने क्या करना है नहीं करना है। फाइनली हमने ये अब इंजन ओवरऑल कर रहे हैं। बाकी अगली वीडियो में आपको दिखाता हूँ कि इसका बाकी का साउंड दिखाता हूँ आपको। ओके, थैंक यू।